हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ हैं निर्मला पाठक जी, जिनको जो कि एज 62 ईयर्स की एज है और इनको घुटने की बहुत ज़्यादा समस्या थी और यहाँ पे 7 सिटिंग्स इनकी हुई हैं। अब आप बताइए कैसा है आपका दर्द? आराम है। पहले किस किस चीज़ में आपको परेशानी आती थी? यही घुटने में परेशानी थी, चलने में इतना ही दिक्कत थी, मोड़ने में नीचे पैर करने में दिक्कत थी। इसमें आपको दिक्कत थी? हाँ। ठीक है। ये कब से थी परेशानी आपको? 2 दिन पहले से ही, 1 हफ्ता इधर हुआ। ठीक है। अब आप सारी चीज़ें कर पा रहे हैं? हाँ। चलने में अब कोई पूरी आसानी है अब? हाँ, चलने में आसानी है। यही मतलब उतरने चढ़ने में थोड़ा लगता है, लेकिन दर्द नहीं होता है। दर्द नहीं है? हमें डर बस नहीं उतरती हूँ कि फिर दर्द होने लगता है। अच्छा। ठीक है। एक बार यही उतरती हूँ, एक बार चढ़ती हूँ, एक बार मंदिर के लिए गई आज। संतुष्ट हैं आप ट्रीटमेंट से? हाँ। कुछ बोलना चाहते हैं ट्रीटमेंट के बारे में? नहीं, ठीक है। ठीक है, थैंक यू।